Namaskaram students, I hope you will be fine. Welcome to online classes of Knowledge City Islamic School. Today we study Oxford Modern English in grade 3. So grade 3 students, open your English textbooks and come with me on page number 39. Here we have poem The Moon. Students, in previous video we already read and understand this poem. Now in this video we will do its exercise and question answer. So for this students, come with me on page number 40. So we do part 2. Which words at the end of these rhyme write down the rhyming pairs? Students, हमने पॉइंट में से rhyming pairs को बनाने हैं और यहाँ पर लिखने हैं. Like hall wall, keys trees, mouse house, noon moon, day way, eyes rise. These are rhyming words. Now students, come on part 4. Answer the question about these lines from the poem. But all the things that belong to the day cuddle to sleep to be out of her way. के बारे में क्वेश्चन पूछे गए हैं पॉइंट से ही, जिनके हमने आंसर देने हैं. फर्स्ट वन इज हु और व्हाट इज बीइंग स्पोकन अबाउट. पीपल एनिमल एंड प्लांट्स दैट आर अवेक इन डे टाइम दे वांट टू स्टे आउट ऑफ द वे ऑफ मून. बी इज व्हाट आर सम ऑफ द थिंग्स दैट बिलोंग्स टू द डे. चिल्ड्रन एंड फ्लावर्स आर द थिंग्स दैट बिलोंग्स टू द डे. सी व्हाट डज कडल मीन. कडल का क्या मतलब है. हग somebody or something for comfort and warmth. जिस शख्स या किसी चीज को सुकून के लिए गले लगाना कडल कहलाता है. What are some of the things that belong to the night? हमें पढ़ा है कि moon, dog, bat, cat and thieves are the things that belongs to the night. फ्रेंड्स, यहाँ पर हमें कुछ प्रोवर्ब्स दिए गए हैं और नीचे हमें मीनिंगफुल सेंटेंसेस दिए गए हैं जिनमें हमने बताना है कि कौन सा सेंटेंस के लिए कौन सा प्रोवर्ब सूटेबल है. फर्स्ट वन इज If you repair something as soon as it gets bad, it will save time. It will save time later on. किसी चीज़ को ख़राब चीज़ को सही कर देना जितनी जल्दी हो सके तो हमारे लिए वो टाइम की जाता है, टाइम की ज़्यादा सबब नहीं बनता. इसके लिए आ स्टिच इन टाइम सेव्स नाइन. ऊपर किया गया एक टांका बाद में किए जाने वाले नोट ऑफ उससे बेहतर है. बी वन इज इट इज़ बेटर टू कम टू समथिंग लेट देन नॉट एट ऑल. फिर हो जाना बेहतर है बनस्पत इसके कि आप कुछ करें ही ना और गिव अप कर दें. ए इज सूटेबल फॉर दिस. बेटर लेट देन नेवर. कभी नहीं से देर बेहतर है. इफ़ यू हैव अ लॉट ऑफ पीपल टू हैव योर वर्क गेट्स डन क्विकली. अगर आपके पास ज़्यादा लोग हैं काम करने के लिए तो आपका काम जो है वो जल्दी हो जाएगा. सी वन इज बेटर मैनी हैंड्स मेक लाइट वर्क. बहुत से करने वाले हों तो काम जल्द हो जाता है. डी इज इफ टू मैनी पीपल हैव द वर्क मे नॉट बी डन वेल. अगर बहुत सारे ज़्यादा लोग एक काम को करने लग जाएं तो वो काम जो है वो सही से नहीं होता. ई इज़ सूटेबल फॉर दिस. टू मैनी कुक्स स्पॉइल द ब्रूथ. यानी दो मुलाओं में मुर्गी हराम. ट्राई टू फिनिश एवरी पार्ट ऑफ अ जॉब. अपना जॉब का तमाम हिस्सों को पूरा करें, अपना काम पूरा करें. बी नेवर डू थिंग्स बाई हाफ्स. अधूरा काम मत छोड़े. हियर इज बी ऑन पेज नंबर 42 वी हैव Put suitable conjunctions in the following blanks and write the complete sentence in your notebook. Friend, what is conjunction? Conjunctions are the words that joins other words or sentences are called conjunction. ऐसे words जो दो words को आपस में मिलाएं या जुमलों को आपस में मिलाएं वो conjunctions हैं हमारे पास. इनकी मदद से हमने बच्चों ये sentences complete करने हैं. जैसे I have lost my knife dash fork. I have lost my knife and fork. Here we write and. And is a conjunction. She is very thin, dash, she eats a lot. She is very thin, but she eats a lot. But is a conjunction. Are you going to buy a shirt? Dash, a pair of trousers. Are you going to buy a shirt and a pair of trousers? Or we can also say, or a pair of trousers. Here we also use or, and or. Is that a robin, dash, a swallow? Is that a robin or a swallow? Ye robin hai ya phir swallow? Here we write or. My father dash my mother are going to the market. My father and my mother are going to the market. I can sing dash I can't whistle. I can sing but I can't whistle. Here we write but. Complete the following sentence in your own words. Pay attention to the conjunction used. Friends, you try to do this by yourself. So students, complete these sentences in your own words. अब बच्चों क्वेश्चन आंसर की जानी बाजी. व्हाइट बोर्ड पर आपको पहले वर्ड्स मीनिंग दिखाए जाएंगे जो आपने अपने हीट कॉपीज पर उतारने हैं. उसके बाद क्वेश्चंस आप लोगों ने बुक से देखने हैं और आंसर आप लोगों ने व्हाइट बोर्ड से कॉपी करने हैं और लास्ट में आपने वर्ड सेंटेंसेस लिखने हैं. ये सब आपका नोटबुक वर्क होगा. ओके स्टूडेंट्स, फर्स्ट यू डू क्वेश्चन आंसर. फर्स्ट वर्ड वर्ड्स मीनिंग.
फर्स्ट वर्ड इज थीव्स, चोर की जमा चोरों, बर्बर बंदरगाह, कीस घाच, फॉक्स कांटे, बैच चमगादड़, बिलोंग ताल्लुक, वे रास्ते, कटल प्यासे गले लगाना, राइस अरूज हेदू, हॉलिंग डॉग चीहुकार, रोने वाले कुत्ते को हॉलिंग डॉग कहते हैं, स्ट्रीट्स गलियां, वॉल दीवार। नाउ स्टूडेंट्स कम ऑन क्वेश्चन आंसर। फर्स्ट क्वेश्चन इज व्हाट इज द मून फेस कंपेयर टू, आंसर वन इज अ क्लॉक फेस। क्वेश्चन नंबर टू इज व्हाट आर द वेरियस थिंग्स दैट द मून शाइन्स ऑन एट नाइट, आंसर नंबर टू इज थीव्स, स्ट्रीट्स, हर्बल कीज, फील्ड, बर्ड्स स्लीपिंग इन ट्रीज एंड एनिमल्स। क्वेश्चन नंबर थ्री इज विच क्रिएचर लव्स टू बी आउट एट नाइट, आंसर नंबर थ्री इज द कैट, द डॉग, द माउस एंड द बैट आर लव टू बी आउट एट नाइट। क्वेश्चन नंबर फोर इज व्हाट डू द थिंग्स दैट बिलोंग टू द डे डू एट नाइट, आंसर नंबर फोर इज दे कडल टू स्लीप, दे नेसल टुगेदर और इन अ कंफर्टेबल प्लेस एंड गो टू स्लीप। नाउ इन लास्ट स्टूडेंट्स वी हैव सम वर्ड्स, राइट सेंटेंसेस, गार्डन, ट्रीज, एनिमल्स, नाइट, स्टार, मून, स्लीप, टुगेदर, दीज आर सम वर्ड्स यू यूज ऑन योर सेंटेंसेस। ओके स्टूडेंट्स, फॉर नाउ टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।